अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत ही मुअस्सर और पुराना देसी नुस्खा, छुआरे से खांसी का इलाज। जी हाँ, वही छुआरे जो हम आमतौर पर सर्दियों में खाते हैं, दरअसल खांसी, बलगम और गले की खराश के लिए कुदरत का एक लाजवाब तोहफा है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह छुआरे को खास तरीके से तैयार करके खांसी से फौरी निजात हासिल की जा सकती है। ये नुस्खा न सिर्फ आजमूदा है बल्कि जायके में भी बेहतरीन। तो डीजी फूड किचन वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि आप भी घर बैठे कुदरती इलाज से फायदा उठा सकें। 1 पाव छुआरे लीजिए। उन्हें अच्छी तरह धोकर साफ कर लीजिए। फिर उनका पानी निकाल दीजिए। अब एक बर्तन में ताज़ा और ठंडा पानी डालकर उन छुआरों को उसमें रात भर के लिए भिगो दीजिए। सुबह तक छुआरे नरम और इस्तेमाल के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। देखिए, रात भर भिगोने के बाद छुआरों का रंग कितना प्यारा हो गया है और ये बिल्कुल नरम हो गए हैं। अब इन्हें छानने से अच्छी तरह छान लीजिए ताकि सारा पानी अलग हो जाए। फिर इन पर हल्का सा ताज़ा पानी डालकर दोबारा साफ कर लीजिए। गुठलियाँ निकाल लेंगे। देखिए, भिगोए हुए छुआरे अब इतने नरम हो चुके हैं कि इनकी गुठलियाँ आसानी से निकल आती हैं। आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके सबकी गुठलियाँ निकाल लीजिए। फिर छुआरों के छिलके को साफ करके इन्हें ये देखें, रात भर भिगोने से छुआरे बिल्कुल नरम हो गए हैं। इतने नरम कि अब ये खुद ब खुद ही आसानी से कट रहे हैं। इनकी रंगत भी पहले से कहीं ज़्यादा खूबसूरत और साफ हो गई है। पहले जो ये कुछ सख्त और भद्दे लग रहे थे, अब इनकी शक्ल निखर आई है, बिल्कुल ताज़ा, चमकदार और दिलकश। अब इन तमाम छुआरों को अच्छी तरह एक जैसे टुकड़ों में काट लीजिए। देखिए, सब छुआरे कितनी खूबसूरत, साफ और एक ही साइज के टुकड़ों में कट गए हैं। ये देखने में भी दिलकश लग रहे हैं, बिल्कुल छोटी गुड़िया जैसे नरम नरम और चमकदार। और जो गुठलियाँ थी वो हमने अलग निकालकर एक तरफ रख दी हैं। अब उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। असल काम हमारे छुआरों का है जो अब बिल्कुल तैयार हैं, साफ, कटे हुए और इस्तेमाल के लिए बिल्कुल मुनासिब। 1 पाव भुने हुए चने। यही आम भुने हुए चने जो दुकानदार से आसानी से मिल जाते हैं। सबसे पहले इन चनों को एक साफ प्लेट या ट्रे में निकाल लें। अब इनको अच्छी तरह से साफ करें। अगर इन पर कहीं कोई गर्द या छिलका लगा हो तो वो अलग कर दें। ज़्यादा बेहतर ये है कि हल्के हाथ से इन्हें मल लें ताकि ऊपर का खुश्क छिलका आसानी से उतर जाए। ये अमल इसलिए ज़रूरी है कि जब हम इनको ग्राइंड करें तो पाउडर बिल्कुल नरम और साफ बने। जब चने साफ हो जाएं तो अब इन्हें थोड़ा थोड़ा करके ग्राइंडर में डालें। याद रखें, एक ही बार में ज़्यादा मिकदार न डालें क्योंकि ज़्यादा चने डालने से ग्राइंडर उनको सही तरह नहीं पीस पाता। इसलिए हर बार 2 से 3 चम्मच के बराबर चने डालकर पीसें। ग्राइंडर को एक साथ ज़्यादा देर तक ना चलाएं बल्कि 2-3 सेकंड के वक्फे से ऑन ऑफ करें। इससे चने ज़्यादा गर्म नहीं होंगे और पाउडर जलने से बचेगा। फिर ग्राइंडर का ढक्कन खोलकर देखें कि चने कितने बारीक पिसे हैं। अगर अभी भी कुछ मोटे दाने बाकी हों तो एक बार फिर ग्राइंडर को 2-3। सबसे पहले आप एक पैन लें, उसे आंच पर रखें और थोड़ा गर्म होने दें। अब इसमें 3 चम्मच देसी घी डालें। घी को दरमियानी आंच पर पिघलने दें। जब घी अच्छी तरह गर्म हो जाए और उसमें हल्की सी खुशबू आने लगे तो अब हम इसमें कटे हुए छुआरे शामिल करेंगे जो पहले से काट कर तैयार रखे हैं, दरमियानी साइज के। अब इन छुआरों को घी में डालकर आहिस्ता आहिस्ता भूनें। आंच दरमियानी रखें ताकि छुआरे जले नहीं बल्कि अच्छी तरह भुन जाएं। भूनते हुए आप देखेंगे कि छुआरे आहिस्ता आहिस्ता हल्के ब्राउन रंग में तब्दील होने लगेंगे। बस इसी वक्त तक इन्हें भूनना है, न बहुत ज़्यादा न बहुत कम। जब इनका रंग सुनहरी ब्राउन हो जाए और इनसे हल्की सी खुशबू आने लगे तो समझ जाएं कि छुआरे बिल्कुल तैयार हैं। ये मरहला बहुत अहम है क्योंकि अगर छुआरे ज़्यादा भुन जाएं तो सख्त हो जाते हैं और अगर कम भुने तो इनका जायका नहीं आता। लिहाजा सब्र से 2-3 मिनट तक हल्की आंच पर भूनते रहें। अब हमारा भुना हुआ छुआरा घी के साथ खूब खुशबूदार और मज़ेदार बन चुका है। अब हमारे छुआरे घी में अच्छी तरह भुन चुके हैं और हल्के ब्राउन हो गए हैं। तो अब हम इन्हें पैन से निकालकर अलग कर लेते हैं। अब एक कोंडा लें जिसमें हम आसानी से कूट सकें। अब इन भुने हुए छुआरों को इसमें डाल दें। फिर हल्के हल्के हाथ से कूटना शुरू करें। छुआरों को इतना कूटें कि वो अच्छी तरह से यकजान हो जाएं। ना बिल्कुल पेस्ट बन जाए और ना बिल्कुल टुकड़ों में रहे। बस इतना कूटें कि वो नरम होकर एक दूसरे के साथ मिल जाएं और उनकी शक्ल हल्की सी पाउडर जैसी महसूस हो। ये अमल थोड़ा सब्र वाला है
लेकिन जितना अच्छा आप कूटेंगी उतना ही बेहतरीन जायका बनेगा। जब छुआरे अच्छी तरह से कुट जाएं और उनसे हल्की सी तेल जैसी चमक आने लगे तो समझ जाएं कि अब ये बिल्कुल तैयार हैं। अब वापस वही पैन लें जिसमें देसी घी था। उसी गर्म घी में ये कुटे हुए छुआरे शामिल कर दें और अब लकड़ी के चम्मच से आहिस्ता आहिस्ता हिलाते रहें ताकि छुआरे घी में अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। जब घी और छुआरे मिलकर एक जैसा नरम सा आमेज़ा बन जाएं और उनसे खुशबू आने लगे तो हमारा ये मरहला मुकम्मल हो गया। यही वो बुनियाद है जिससे आगे जाकर ये नुस्खा मज़ीद फ़ायदेमंद और जायकेदार बनता है। अब नाजरीन अगला मरहला शुरू करते हैं। जो हमने पहले भुने हुए चनों का पाउडर तैयार किया था, अब वही पाउडर हम इस पैन में डालेंगे जहां अभी हमारा छुआरा और घी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। पाउडर डालने के बाद अब लकड़ी के चम्मच से आहिस्ता आहिस्ता हिलाते रहें। इसे मुसलसल मिक्स करते रहें ताकि घी, छुआरे और चने का पाउडर तीनों एक साथ अच्छी तरह से घुल जाएं। आंच हल्की रखें ताकि कुछ जले नहीं। आप देखेंगे कि मिक्सचर आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होने लगेगा और इसमें से खुशबू आने लगेगी। यही निशानी है कि सब चीज़ें आपस में अच्छी तरह से मिल चुकी हैं। अब वक्त है चीनी का पाउडर शामिल करने का। इसमें 5 से 6 चम्मच चीनी का पाउडर डाल दें। चीनी का पाउडर हमेशा आखिर में डालें ताकि जायका बेहतरीन रहे। अब दोबारा चम्मच से हिलाना शुरू करें। आहिस्ता आहिस्ता तसलसल के साथ हिलाते रहें ताकि चीनी पूरे मिक्सचर में यकजान हो जाए। आप देखेंगे कि मिक्सचर मज़ीद नरम और चमकदार सा होने लगेगा। यही वो वक्त है जब आपको महसूस होगा कि सब चीज़ें अच्छी तरह से तैयार हो चुकी हैं। अब जब लगे कि घी, चने का पाउडर, छुआरे और चीनी सब एक जैसे मिक्स हो गए हों, तो बर्नर को ऑफ कर दें। पैन को थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दें। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसे एक साफ प्लेट में निकाल लें। अब देखें नाजरीन, कितना ज़बरदस्त, खुशबूदार और ग़िज़ाइयत से भरपूर ये नुस्खा तैयार हो गया है। ये ना सिर्फ जायके में लजीज है बल्कि खांसी के लिए भी एक बेहतरीन। बस इसको खाएं और खांसी को भगाएं, सेहत पाएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डीजी फूड किचन को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। मिलते हैं अगली मज़ेदार और फ़ायदेमंद रेसिपी में। अल्लाह हाफ़िज़।